अरे भाईजान। हाँ भाई साहब, ये गाड़ी का पलक टूट के बढ़िया है, तो पलक और लगा दो नहीं। ठीक है भाई साहब, ले को पलक। अरे भाई साहब, पलक दो दे। एक पलक देना, ये लो। क्या देख रहे हो भाईजान? अरे भाई साहब यार, देख रही हो लगे किधर है? अरे तो काम नहीं आओ तुम्हें? अरे आज ही लगे हूँ मैं खुद ही यार, सीख ना हूँ।